इस छोटे से पौधे का नाम ब्रूट है, जो कि इन चिड़िया के बच्चे को पकड़ रहा है। जब ब्रूट उसे पकड़ता है तो चिड़िया उसे परेशान करने लगती है। वो उसे खाना खिलाता है और पानी भी पिलाता है, कुछ इस तरह। लेकिन चिड़िया उसे फिर भी परेशान करती है। उसके बाद ब्रूट एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है, लेकिन चिड़िया उसे फिर भी नहीं छोड़ती है और उसे परेशान करने लगती है। गुस्से में आकर ब्रूट उसे अपने बैग में बंद कर देता है और आराम करने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पर उसी के जैसे बहुत से चिड़िया के बच्चे आ जाते हैं, जिन्हें देख ब्रूट वहाँ से भागने लगता है और नीचे गिर जाता है। उसके बाद ब्रूट देखता है सभी बच्चे अपने माँ के पास पहुँच गए हैं। उसके बाद बड़ी चिड़िया उन सभी को लेकर उड़ जाती है, जिसे देख ब्रूट बहुत दुखी हो जाता है। लेकिन तभी वो चिड़िया बाहर निकलकर उसकी तरह को एक दाना फेंकती है, जिसे खाकर ब्रूट फिर से खुश हो जाता है।